हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल AK स्टूडियो में। तो दोस्तों आज हम करने वाले हैं BM800 स्टूडियो कंडेंसर माइक की अनबॉक्सिंग। तो देखते हैं अंदर कैसा है और कैसा एक्सपीरियंस रहता है। बेसिकली आज के इस वीडियो में हम आपको क्या करेंगे, इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे कि क्या है और क्या क्या मिला है, और बाकी जो इसकी टेस्टिंग होगी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ले आएंगे। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि इसी तरह के एक्साइटिंग वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो ये अमेज़ॉन से आया है, 1 हफ्ते के अंदर डिलीवरी हुई है दोस्तों। हम आपको इसका लिंक जो है बेस्ट बाय लिंक दे देंगे, और हमें बहुत ही सस्ते में, मतलब अच्छे प्राइस में मिला है। आप बहुत सारी वीडियोस देखेंगे, वहाँ पे मतलब बताया गया है कि 2000 के आसपास मिलता है, 1900, 1800, कोई 1300। और जी हाँ, हम आपको इसका प्राइस बताएंगे तो आप शॉक्ड हो जाएंगे। काफ़ी सस्ता है, इतना भी सस्ता नहीं है लेकिन बाकी के रिस्पेक्ट में, बाकी के मुकाबले में सस्ता है। तो देखते हैं। मैंने मंगाया है माइक का स्टैंड, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और ये रहा दोस्तों हमारा माइक्रोफोन। तो पहले हम आपको स्टैंड दिखा देते हैं। ये देखिए, प्रोफेशनल रिकॉर्डिंग माइक्रोफोन स्टैंड। ये सारी चीज़ें हैं, बाकी सब वही है। तो देखते हैं। ये देखिए, ये है, ये माइक होल्डर है, ठीक है। इसमें माइक रहेगा, और बाकी बहुत अच्छी क्वालिटी में है दोस्तों। ये मेटल का है, ये मेटल नहीं है, ये प्लास्टिक है, ठीक है। ये मेटल का है, और ये मेटल का होना ज़रूरी भी है। देखिए, पता नहीं क्या गिर गया, हम लेके आते हैं। ये आपको टेबल में अगर सेट करना होगा इसको, तो आपका यूज़ हो जाएगा। ये रहा अपना स्टैंड। ये अच्छे क्वालिटी के प्लास्टिक में दिया गया है, और इसमें ये देखिए स्प्रिंग्स वगैरह लगे हुए हैं ताकि ये फ्लेक्सिबल रहे। और ये मेटल का है दोस्तों, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है, जहाँ तक मुझे लग रहा है, ठीक है। बाकी जब हम इसका टेस्टिंग करेंगे, थोड़े दिन यूज़ करेंगे, फिर इसका अच्छे से हम रिव्यू देंगे आपको। जी देखिए, ये है कंडेंसर माइक्रोफोन, और बाकी इसके स्पेसिफिकेशन वगैरह दिए गए हैं, देख लीजिए। कंडेंसर माइक्रोफोन, इस पे स्पेसिफिकेशंस वगैरह सारी चीज़ें हैं। वाह, ये कुछ ऐसी चीज़ें लिखी गई हैं चाइनीज़ में जो हमें समझ में नहीं आएंगी, इंग्लिश में लिखी गई हैं। इसको पढ़ता कौन है, ठीक है। हम एक बार ऐसे कर दे रहे हैं, आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिएगा पॉज करके। बाकी इसको करते हैं साइड। और ये देखिए, इसको बाद में देखेंगे। ये रहा हम लोग का केबल। ये माइक में लगेगा और ये आपके फ़ोन में लगेगा, यानी कि फ़ोन में डायरेक्ट हो सकता है ना सपोर्ट करे, आपको स्प्लिटर लेना पड़ेगा, ठीक है। वो आपको 200-250 के आसपास मिल जाएगा, या और अगर आप कंप्यूटर में यूज़ करते हैं तो आपको साउंड कार्ड लेना पड़ेगा ताकि क्वालिटी अच्छी आ जाए। और ये केबल लंबा है काफ़ी। और ये है आपका फ़िल्टर जो आपके माइक के ऊपर लगेगा, अभी मैं आपको लगा के दिखाऊंगा। और ये रहा हम लोग का शॉक माउंट। ये रहा इसका डब्बा, हो गया इसका डब्बा खोल। और ये तो प्लास्टिक का है, ये भी प्लास्टिक का है दोस्तों, मेटल का नहीं दिया गया, अफसोस है इसके लिए। ये शॉक माउंट किस काम में आता है, हम लोग का माइक वगैरह हिल जाता है तो ऑडियो क्वालिटी थोड़ी सी डिस्टर्ब हो जाती है, इसीलिए शॉक माउंट दिया जाता है। इसके भीतर यहाँ पे ये माइक होता है, और हम आपको दिखाएंगे कैसे होगा। ये रहा अपना शॉक माउंट, आप देख लीजिए। बाकी ये रहा अपना माइक जी। वाओ, BM800 गोल्डन और ब्लैक में है। ये पीछे केबल लगेगा, और पकड़ने में बहुत ही अच्छा फील हो रहा है दोस्तों। इसको पकड़ने में मतलब मैं बता नहीं सकता, जो इतनी अच्छी फीलिंग आ रही है ना, हो सकता है कैमरे में उतना अच्छा ना दिख रहा हो, लेकिन बहुत मज़ा आ रहा है इसको पकड़ने में। तो ये रहा दोस्तों, हम इसकी टेस्टिंग आपको दिखा देंगे, ठीक है, अगले वीडियो में। अब हम फटाफट आपको सेट करके बता देते हैं।
कि मतलब ये कैसे सेट होगा। और तो चलिए शुरू करते हैं। और एक और चीज़ की अनबॉक्सिंग बची है दोस्तों, पॉप फिल्टर की। दोस्तों ये देखिए, ये डबल लेयर है इसमें, ये इसकी अच्छी बात है। और ये देख लीजिए, देखिए ये टेबल में सेट करने वाला है जैसे कि मैंने बताया। और ये ऐसे घूम सकता है आराम से, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, दिखने में हार्ड लग रहा होगा। और ये किसके लिए होता है? जो हम लोग का पॉ होता है, जब हम लोग सॉन्ग गाना गाते हैं या फिर बोलते टाइम फॉ निकलता है ना, ये इसको ऑब्जॉर्ब कर लेता है, आपकी क्वालिटी अच्छी बना देता है। बेसिकली पॉप फिल्टर इसीलिए यूज़ होता है। तो दोस्तों ये रहा हमारा पॉप फिल्टर, आप देख लीजिए। ये मेटल है, ये भी मेटल है, ये प्लास्टिक है, और ये डबल लेयर्ड है, इधर का और इधर का। तो दोस्तों चलिए फटाफट हम आपको सेट करके बता देते हैं। ये रहा हमारा माइक को हम लोग क्या करेंगे, ये जो केबल है करेंगे, ये देखिए यहाँ 1 2 3 है और यहाँ 1 2 3 है। तो आपको देख के अंदर इसको सेट कर देना। देखिए हो गया। अब ये जो है इसको लगाएंगे साउंड कार्ड में। ये देखिए हमारा साउंड कार्ड, इसको मैंने ओपन कर लिया था चेक करने के लिए 2 ईयरफोन काम करता है कि नहीं इसमें, और कर रहा था अच्छी तरीके से। बाकी रिव्यू तो मैं आपको दे ही दूंगा। ये देखिए, ये रहा अपना साउंड कार्ड, ठीक है। इसमें देखिए ये जो ग्रीन वाला है ये हेडफोन के लिए है, और ये जो येलो कलर का है इसमें हम लोग माइक सेट करेंगे। तो इसको लगाते हैं इसमें, ये देखिए सेट हो गया। अब ये लगेगा हमारे लैपटॉप में। और अगर आपको फ़ोन में यूज़ करना है तो ये जो साउंड कार्ड है इसकी जगह स्प्लिटर यूज़ करना होगा। ये भी शायद 199 का था, हम आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। ये देखिए हम लोग का माइक तैयार हो गया। और अब लगाते हैं स्टैंड। अब आपको क्या करना है, अपना कंप्यूटर उठाना है, कंप्यूटर आप लाइए। तो दोस्तों इसकी टेस्टिंग हम आपको बता देंगे, आपका टेस्ट करा देंगे। बेसिकली ये इस तरीके से कनेक्ट होता है और आप इसको अपने लैपटॉप के USB पोर्ट में लगाएंगे। बस आपका माइक सेटअप रेडी है। अब आप यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगले वीडियो में हम आपको इसका टेस्टिंग करा देंगे कैसे होगा। आप पूरा देख लीजिए कि कैसे कैसे हुआ है। ये देखिए ये है ये पॉप फिल्टर। ये देखिए यहाँ पे कैसे सेट है इस तरीके से। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हमें बहुत खुशी होगी अगर आप कमेंट करेंगे, और अगर कोई दिक्कत है तो आप फीडबैक में ज़रूर लिखिएगा क्या प्रॉब्लम है वीडियो में। बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही लेके आऊँगा, और ऐसे एक्साइटिंग वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल इको स्टूडियो को। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन बहुत ही शुभ हो। नमस्कार।